गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम पार्ट 7 स्टार्ट करेंगे और मैं 40 तक क्वेश्चन आपको करा चुका हूँ। ये वीडियो करप्ट हो जाती है बीच में, तो मुझे आधे ही वीडियो डाल पाता हूँ, अदरवाइज मैं पूरा कंप्लीट चैप्टर डाल लूँ। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है। एक ट्रेन है 110 मीटर लॉन्ग, इज रनिंग एट स्पीड 60 किलोमीटर पर आवर्स, और एक अनदर ट्रेन है 170 मीटर की, उसको क्रॉस करने में वो कितना टाइम लेगी। ठीक है, और वो खड़ी है प्लेटफॉर्म पे। तो ये देखिए, ट्रेन 110 मीटर की 170 मीटर की, ये ट्रेन इसको क्रॉस कर रही है, तो इन दोनों की लाइन जुड़ जाएगी। तो ये हो जाएगी 100 200 280 डिवाइडेड बाई किस स्पीड से जा रही है 60 के, और गुणा में 5, ऊपर ये 18 हो जाएगा। 5/18 6×18 30 होता, तो 90 में से 6 कम तो 94, तो 84 डिवाइडेड बाई 5, ये रहेगा 5 6 5/40 सेकेंड आंसर होगा। ठीक है, ए ट्रेन इज रनिंग एट 36 किलोमीटर पर आवर, ट्रेन है और 36 किलोमीटर पर आवर से जा रही है, तो स्पीड दे दी ट्रेन की 36 किलोमीटर पर आवर। इफ इट क्रॉस ए पोल इन 25 सेकेंड, पोल 25 सेकेंड में क्रॉस करती है, तो इट्स लेंथ हमें बतानी है। इजी क्वेश्चन। डिस्टेंस क्या था, स्पीड 36, इसको 5/18 करेंगे, गुणा में 25, 18×2 36, 5×10 250 मीटर आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। द स्पीड ऑफ टू ट्रेन आर इन द रेशियो 6:7, स्पीड दे दी 6:7। इफ सेकंड ट्रेन रन्स 364 किलोमीटर पर, ये फर्स्ट ट्रेन दे दी और एक सेकंड ट्रेन दे दी। इफ सेकंड ट्रेन रन्स 360 किलोमीटर इन 4 आवर देन द स्पीड ऑफ फर्स्ट, तो सेकंड ट्रेन है 360 किलोमीटर चलती है 4 आवर्स में, तो 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तो 7 की वैल्यू 90 के बराबर, 1 की वैल्यू गुणा में 7 और गुणा में 6 की वैल्यू निकाल लेंगे। सॉरी 364 है, 4×36 4 एकम 4, ये 91, तो ये 7 एकम 7, 7 7 21, 13×78, ठीक, आंसर हुआ 78। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। वॉकिंग एट द रेट ऑफ 4 किलोमीटर पर आवर्स, 4 किलोमीटर एन आवर्स, तो ये स्पीड दे दी 4 किलोमीटर पर आवर्स। ए मैन क्रॉस इज सर्टेन डिस्टेंस इन, टाइम दे दिया 3 आवर्स 45 मिनट्स। ठीक है, इफ़ ही क्रॉस द सेम डिस्टेंस ऑन साइकिल, अगर ये सेम डिस्टेंस साइकिल पे क्रॉस कर रही, साइकिल एट द रेट ऑफ, स्पीड ऑफ साइकिल दे दी 16.5 किलोमीटर पर आवर्स, द टाइम टेकन बाई हिम, सेम डिस्टेंस है। अब देखो सेम डिस्टेंस है, ये तो पैदल स्पीड दे दी, साइकिल की स्पीड दे दी, तो ये स्पीड का रेशियो कितना होगा 4 और 16.5, इसको 40 कर सकता हूँ, तो ये कर सकता हूँ 5×40, 5×3 = 15 और 1 5×3 = 15, तो 8:33 का रेशियो है। तो डिस्टेंस सेम है, टाइम का रेशियो कितना होगा 33:8। ठीक है, तो टाइम का रेशियो इतना है, तो ये कितना है 3 घंटे 33 की वैल्यू किसके बराबर है 3 घंटे 45 मिनट, मतलब इसको कितना लिख सकते हैं 3 घंटे 45 मिनट को 6×6 = 180 और 45
5 8 8 और 4 12 2 लगे 1 225। तो 33 की वैल्यू 225 मिनट के बराबर 1 की वैल्यू 33। तो 8 की वैल्यू हमें बतानी है। तो ये देखिए तो ये आंसर पॉइंट में ही आ रहा है। तो ये अगर करेंगे तो कट भी नहीं रहा कहीं। 33 ठीक है भाई। तो 225 गुना में 8 तो 200 होता तो 800 1600 और 25 अट्ठे 200 200 1800। तो ये हो जाएगा 1800 बटे में 33। इसको 33 से डिवाइड करते हैं तो 33 ये ऑप्शन देख के अब ये हमें पता चल जाएगा 33 5 5 5 5 4। तो हमें 5 से देखते हैं इसको। 5 थी 15 5 लगे 5 थी 15 और 116 165। तो ये 70 15 बच गया। फिर 150 फिर ऑप्शन देखें तो 5 और 4 है तो 4 पे कर देते। तो ये 33 चौक 33 थी 99 4 थी 12 2 लगे 1 4 थी 12 और 1 13 132। तो ये कुछ 54 पॉइंट कुछ आंसर आएगा इसका। तो मैं ऑप्शन से देखता हूँ तो 54 हमारा बी ऑप्शन आ रहा है। ठीक है तो ये हमारा आंसर होगा। अच्छे क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रेन क्रॉस ए पोल इन 15 सेकेंड। ठीक है ट्रेन क्रॉस ए पोल को 15 सेकेंड में करती है एंड प्लेटफॉर्म जो 100 मीटर का है उसको करती है 25 सेकेंड में। इट्स लेंथ बताएं हमें बतानी है। तो ये देखिए पोल को 15 सेकेंड में पोल ये प्लेटफॉर्म की लेंथ दे दी। अब रेशियो कितना है टाइम का 25 15। इसको क्या लिख सकते 5 5 25 5 3। ये डिस्टेंस का रेशियो भी यही होगा। ठीक है अब ये किसकी लेंथ है पोल प्लस ना प्लेटफॉर्म प्लस ट्रेन। प्लेटफॉर्म प्लस ट्रेन और ये ट्रेन। तो इन दोनों डिफरेंस किसके बराबर होगा प्लेटफॉर्म की लेंथ कितनी दे रखी है 100। तो एक की वैल्यू 50 तो 150 ट्रेन की लेंथ डिवाइडेड बाई पोल को करती हो 15 सेकेंड में तो 10 मीटर पर सेकेंड आंसर होगा। ये आंसर रहेगा ओके। हाँ लेंथ ही बतानी थी मैंने तो सेकंड स्पीड ही बता दी। तो लेंथ ये ट्रेन की 150। ठीक है नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट है ट्रेन ऑफ लेंथ 500 फीट। तो ट्रेन लेंथ की ट्रेन दे दी 500 फीट। ठीक है क्रॉस ए प्लेटफॉर्म ऑफ लेंथ प्लेटफॉर्म की लेंथ दे दी 700 फीट। ठीक है इन 10 सेकेंड टाइम दे दिया 10 सेकेंड। स्पीड ऑफ ए ट्रेन हमें बतानी है। तो ठीक है इजी क्वेश्चन है। दोनों की लेंथ जोड़ के डिवाइडेड बाई 10 कर देंगे। 5 और 7 1200 डिवाइडेड बाई 10 तो 120 आंसर होगा इसका। ठीक है तो इसका आंसर डी। स्पीड 90 किलोमीटर पर आवर इन सेम एज। तो 90 किलोमीटर मीटर 90 5 बटे 18 18 5 90 25। ठीक है सी आंसर होगा। स्पीड ऑफ बस 72 किलोमीटर पर आवर डिस्टेंस कवर्ड बाई द बस इन 5 सेकेंड। तो 72 को 5 बटे 18 18 चौके 72 20। तो 20 मीटर पर सेकंड से जा रही है तो 5 सेकंड में 20 पंजे 100 मीटर कंप्लीट कर देगी। तो इसमें 48 का आंसर होगा ए। ठीक है 49 क्वेश्चन देखें। द ट्रेन स्टार्ट फ्रॉम ए प्लेस ए। ये अच्छा क्वेश्चन है। ये कोई एक ट्रेन स्टार्ट फ्रॉम ए प्लेस ए एट 6 AM। ठीक है तो कोई ट्रेन है वो ए से 6 AM पे चल रही है 6 AM एंड अराइव एट अनदर प्लेस बी एट 4:30 PM। तो बी पे वो पूछ सकते हैं 4:30 PM पे। ठीक है ऑन द सेम डे इफ द स्पीड ऑफ ट्रेन इज 40 किलोमीटर पर आवर फाइंड द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द ट्रेन।
तो 40 किलोमीटर पर आवर की वो स्पीड से चल रही है। तो डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम, स्पीड दे दिया, टाइम बता दिया हमें, तो आसानी से निकाल लेंगे। तो ये देखिए 6 से 4:30 पूछती है, ठीक है। अगर वो 6 से 6 पूछती तो 12 घंटे होते, और वो पूछ रही है अगर वो 6 से 5 पूछती तो 11 घंटे होते, ठीक है। और 6 से 4 पूछती तो 10 घंटे होते, लेकिन वो पूछ रही है 10:30, तो 10:30 घंटे हो गया, आधा घंटा बाद में, ठीक है। तो 10:30 घंटे हो गए 600, और ये होगी 40 किलोमीटर की स्पीड, 40, ठीक है। और ये 10:30 घंटे को क्या लिख सकते हैं, 10 + 30/60, ठीक है। तो 1/2, तो इसको लिख सकते हैं 20/21, तो ये 10 से 1/2 भी लिख सकते हैं, चलो इसको 21/2 ही लिखते हैं। तो 20 400, 400 में 1 और 420 किलोमीटर आंसर होगा, ठीक है। 20 21 की गुणा करेंगे तो इसका ऑप्शन होगा सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। ये ट्रेन कवर ए डिस्टेंस ऑफ 10 किलोमीटर इन 12 मिनट। भाई एक ट्रेन है वो 10 किलोमीटर 12 मिनट में करती है, ये ऐसे लिख सकता हूँ। डिस्टेंस हो गया 10 किलोमीटर, ठीक है। टाइम हो गया 12 मिनट, ठीक है। इफ़ इट स्पीड इट डिक्रीज बाई 5 किलोमीटर पर आवर्स, इफ़ इट स्पीड डिक्रीज बाई 5 किलोमीटर पर आवर्स, then time taken by to cover the same distance will be, ठीक है। तो ये देखिए डिस्टेंस है 10 किलोमीटर का, और ये 12 कितने में करती है, 12 मिनट, तो 10 किलोमीटर 12 मिनट को डिवाइडेड बाई 60 करते हैं, तो 12×5 = 60, तो इसकी स्पीड है 50 किलोमीटर पर आवर। तो पहले स्पीड थी 50, अब हो गई वो 45 स्पीड। डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस सेम में तो इसको क्या लिख सकते हैं, 5 × 50, 5 × 45, तो ये हो जाएगा स्पीड का रेशियो। तो टाइम का रेशियो होगा 9:10, ठीक है। तो डिस्टेंस सेम है तो रेशियो अपोजिट हो सकते हैं, ठीक है। तो 9 की वैल्यू किसके बराबर है, 9 की वैल्यू है 12 मिनट, या 12/60, चलो 12 मिनट के बराबर है। तो 1 की वैल्यू गुणा में 9 और गुणा में 10 की वैल्यू में बतानी है। तो आंसर किस में दे रखा है इन्होंने, आंसर मिनट में ही है। तो 3 × 12, 3 × 9, 40/3, तो ये हो जाएगा 13×3 = 39, सही 1/3, तो इसको 60 से करेंगे तो 13 मिनट 20 सेकेंड आंसर होगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था ये तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए मैन वॉक 1 किलोमीटर, 1 किलोमीटर, तो ये डिस्टेंस हो गया 1 किलोमीटर इन बी आवर्स, टाइम हो गया बी आवर्स, ठीक है। टाइम टेकन टू वॉक 200 मीटर इच, तो टाइम टेकन 200 किलोमीटर में, 200 किलोमीटर है ना, 200 मीटर, ठीक है। तो स्पीड कितनी होगी, ये देखो टाइम A/B स्पीड हो गई किलोमीटर पर आवर में, ठीक है। तो इसको 200 मीटर और A/B करेंगे इंटू B, ये ऑप्शन भी दिया पाएगा आपको, देखिए A, ठीक है। ये आंसर नहीं होना चाहिए,
ये किलोमीटर पर आवर में, ये मीटर में है, तो गुणा में 5 और गुणा में 18, ये करेंगे तो 5 5 चौके 20, 40, 18 चौके 72। सॉरी, ये देखो हमारी जो ऑप्शन है, ऑप्शन देखिए हमारे आवर्स में है, ठीक है। तो ये मीटर्स, ये सेकंड में आएगा, तो आंसर को हम चेंज करते हैं थोड़ा। तो ये 200 को क्या करता हूँ मैं, मीटर किलोमीटर, ठीक है। 200 को मैं डिवाइड करता हूँ, ये हो जाएगा 200 बाई ए बाई बी, और इसको अगर 1000 से डिवाइड कर लूँगा तो किलोमीटर में जाएगा, ये 0 से 0 गया, ठीक है। तो ये हो जाएगा 2 पंजे 10, तो बी 5 है, तो इसका आंसर होगा बी, ठीक है, बी बाई 5 है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्पीड इतनी एक्सप्रेशन किलोमीटर पर आवर मीटर पर सेकंड है, तो 18/5 का देना, आंसर आ जाएगा आपका। द स्पीड 10 मीटर इन cm/h, ठीक है। ये हो जाएगा ट्रेन कवर डिस्टेंस ऑफ 20 किलोमीटर इन 24 मिनट, स्पीड डिक्रीज बाई 5 किलोमीटर डिस्टेंस, ठीक है। ये क्वेश्चन देखते हैं, ये ट्रेन है 20 किलोमीटर पर आवर से 20 किलोमीटर से जा रही है, तो डिस्टेंस कितना है, 20 किलोमीटर, ठीक है। और टाइम कितना है, 24 मिनट, ठीक है। इफ़ इट्स की डिक्रीज बाई 5 किलोमीटर पर आवर की डिक्रीजमेंट कर दी, तो टाइम टेकन बाई टू कवर द सेम डिस्टेंस, तो सेम डिस्टेंस है, तो ठीक है। देखते हैं हम, ये देखो स्पीड कितनी होगी इसकी, 20 डिवाइडेड बाई 24, और इसको मिनट में करेंगे तो मिनटों में 60 ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो ये 3 8 24, 3 दूनी 6, ये हो जाएगा 400, 4 गुणा में 100 करते हैं तो इसको 8, और 4 दूनी 8, तो ये 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है। तो पहले 50 थी, अब स्पीड हो गई 45, तो ये स्पीड का रेशियो हो गया 10:9 का, तो टाइम का रेशियो 9:10 का। पहले कितनी देर लगा रही थी, 9 की वैल्यू 24 के बराबर बटे में 9, और अब कितनी देर लगा रही है, तो ठीक है 3 3 होते हैं, 3 8 24, 80 बटे में 3 मिनट, मिनट में आएंगे, तो ये हो जाएगा 3 दूनी 6, 3 दूनी 6, 2/3, 60 से 40, 22 मिनट 40 सेकेंड। लेट्स चेक द आंसर। क्वेश्चन कौन सा था ये हमारा, तो इसका आंसर हो रहा है 11 मिनट 20 सेकेंड, हमारा आ रहा है 22 मिनट 40 सेकेंड, दुगुना आ रहा है, 1 मिनट में चेक करता हूँ दोबारा, ठीक है भाई। तो थोड़ी कैलकुलेशन में गड़बड़ हुई है, देखो 3 दूनी 6, और ये 3 6 18, और कितना बचिए 2/3, गुणा में 60 करेंगे तो ये 26 मिनट 40 सेकेंड, ठीक है। तो ये हमारा आंसर होगा। अच्छा, एक बात और बताता हूँ, देखो जब ये 9 ले रहा है तो ये कम ले रहा है, तो ये ज़्यादा ही लेगा, मतलब 24 मिनट से ज़्यादा टाइम लेगा, और स्पीड कम करी है तो 24 मिनट से ज़्यादा टाइम लेगा, तो इसका आंसर क्या होगा, 24 मिनट से ज़्यादा। तो अब देखो 24 मिनट से ज़्यादा कौन सा है, देखो 24 मिनट से ज़्यादा एक ही ऑप्शन है जो कि बी, तो ये हमारा आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टू ट्रेन ए एंड बी स्टार्ट फ्रॉम स्टेशन एक्स एंड वाई, टू ट्रेन है और एक्स और वाई स्टेशन से स्टार्ट करती हैं, ठीक है। टूवर्ड ईच अदर टेक 4 ओवर 4 घंटे 48 मिनट एंड 3 आवर 4 आवर्स
48 मिनट्स लेती है और ये दूसरी लेती है 3 hours 20 minutes to reach y and x respectively. After they meet, if train A is moving at 45 किलोमीटर then the speed of train B हमें बतानी है। तो आफ्टर मीट, ठीक है, तो ये देखें, ये कहीं ये चली, ये यहाँ पे मिल रहे हैं, ये यहाँ पे मिल रहे हैं, फिर मीट के बाद ये आगे बढ़ गई, ये आगे बढ़ गई, ठीक है। तो हमें इसकी स्पीड बतानी है, तो ये ऐसे चल रही है। तो इसका एक फॉर्मूला होता है, डायरेक्ट देखें, S1/S2 = T2/T1, ठीक है। और S1 कितनी है निकालने में, तो क्या बोला देखो, एक बार क्वेश्चन फिर देखें। आफ्टर दे मीट इफ ट्रेन ए इज मूविंग, तो ए की S1 की स्पीड दे दी 45, तो S2 की हमें बतानी है 45। दिख रहा होगा आपको, ठीक है। 45/S2 = T2, 3 hours 20 minutes, मतलब 18 और 200 मिनट। और इसको कर सकते हैं 448 24, 240 में 48 जोड़ेंगे तो 8, 8 280, तो ये हो जाएगा 100, ये हो जाएगा 144, ये हो जाएगा 10, ये हो जाएगा 12, ठीक है। ये हो जाएगा 10, 2 6 12, 5 6 का रेशियो आ गया 45 भाग में S2 = 5/6। तो ये S2 निकालेंगे तो S2 इस साइड पुट जाएगा, ठीक है, S2 इस साइड, तो ये हो जाएगा 6, 45 × 6 × 5, 5 × 45, 9 6 54 km/h, ठीक है। तो ये आंसर होगा हमारा सी। अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। अच्छा, एक एक्चुअल टाइम पूछे तो पहले तो एक तो फॉर्मूला ये हो गया, एक्चुअल टाइम पूछे तो एक होता है ये होता है T1 × T2, ये एक्चुअल टाइम, ठीक है। और क्या है हो सकता है इसमें, टोटल डिस्टेंस पूछे अगर मान लो, तो S1 × T1 प्लस में S2 × T2, ये होगा टोटल डिस्टेंस। तो ये 3 फॉर्मूले मैंने आपको बताए हैं, मेनली ये फॉर्मूला यही यूज़ होता है इस टाइप के क्वेश्चन में। अच्छा, ये भी याद रखना कब यूज़ होता है, जब ये ट्रेन आपस में मीट करे और ये आगे बढ़ जाए, इस टाइप के क्वेश्चन में ये लेटा हुआ अट्ठे में यूज़ होगा, ऐसे याद कर लें आप, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। नेक्स्ट है, बुलोक कार्ट हैज़ टू कवर ए डिस्टेंस ऑफ 120 किलोमीटर, तो वो कितना डिस्टेंस कवर करती है, 120 किलोमीटर, ठीक है। इन 15 आवर्स, टाइम दे दिया 15 आवर्स, ठीक है। इफ़ इट कवर हाफ ऑफ द जर्नी, 15 आवर्स, ठीक है। इफ़ इट कवर हाफ ऑफ द जर्नी इन 3/5 द टाइम, तो हाफ जर्नी कितनी कम देर में करती है, 3/5 द टाइम में। द स्पीड कवर रिमेनिंग डिस्टेंस टाइम लेफ्ट हैज़ टू, ठीक है। तो देखते हैं, अच्छा क्वेश्चन है। तो ये देखें, ये डिस्टेंस 120 किलोमीटर, टोटल टाइम दे दिया 15 आवर्स। अभी बोल रहा है जो हाफ ऑफ द जर्नी है, जो 60 किलोमीटर की, वो कितनी देर में करता है। इफ इट कवर हाफ ऑफ द जर्नी 3/5 ऑफ द टाइम, तो 15 का 3/5 निकालेंगे तो 9 आवर्स में, 9 आवर्स में। द स्पीड ऑफ द कवर द रिमेनिंग, तो कितना बच गया 60, और टाइम कितना है टोटल 15 आवर्स, 9 घंटे तो गए इसके, तो कितने बच गए 6, तो ये होगा 10 किलोमीटर पर आवर्स की स्पीड।